पूरी दुनिया सेव वाटर का नारा दे रही है और भारत भी इससे अछूता नहीं रहा। इसका मेन कारण है पूरी दुनिया में जमीन में पानी धीरे धीरे कम होता जा रहा है, जिसको लेकर हर देश चिंतित है और जल संरक्षण को लेकर उपाय ढूंढ रहा है। भारत में भी इसको लेकर कई कार्यक्रम चलाए गए। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इसको लेकर अपनी चिंता जाहिर की, जिसको लेकर पिछले दिनों मन की बात में अपनी बात देशवासियों को बताई। इसी को लेकर सफदरजंग एनक्लेव के पार्क में हजारों युवक और युवतियां इकट्ठा हुए और मानव श्रृंखला बनाई और सेव वाटर का नारा देकर इंडियन बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में नाम दर्ज कराया। यह कार्यक्रम स्मार्ट वैल्यू नाम की कंपनी ने आयोजित किया था और इस मानव श्रृंखला में शामिल लोग इसी कंपनी के कर्मचारी थे। मुद्दा यह है कि सेव वाटर, क्योंकि आजकल देखा जाए तो वाटर बहुत वेस्ट, स्केर्सिटी बहुत है, पानी नहीं है। हाफ ऑफ इंडिया डजंट हैव वाटर। टू लुक एट साउथ इंडिया, देयर इज kilometers of line for small bottle of water. So we want to make awareness the society about scarcity of water and conserve water. हमारा बहुत बड़ा रिवर पेरिडियल हो गया, गंगा इतना फास्ट रेट से डिप्लीट हो रहा है, तो फ्यूचर में पानी इज बी बिग प्रॉब्लम। पानी के लिए लोग फाइट करेंगे, सो अवेयरनेस रेट बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारा ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर भी इसके ऊपर बहुत कम चल रहा है, सो हम भी सोचा एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तरह अवेयरनेस क्रिएट करना। ये अवेयरनेस का बात है, ये अवेयरनेस क्रिएट हो तो बहुत कुछ हम कर सकता। सो हमने सोचा यंग सोशल मीडिया के इस दौर में आजकल कई वीडियोस वायरल होते जा